किलो हवा केजी हम से अकाल भाई बोल अकाल भाई जाई पूरा नंबर फ्री ना आउट नंबर कंकड़ा केइटा दीटा बड़ शेवड़ा मिर्चारी क्या दिया पड़े केते उड़ी गोटा पड़ी हाय हेलो नमस्कार वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। तो आज ब्लॉग ए स्टार्ट करिया टाइम आज 6:30 तो बर्तमान आम जाऊे ना दीपना मोर नई गति है कि कारण जाल फाल प्रबल बही आज उठा हम मो मामा आए रोसे फोसे कर तो चलो आज ब्लॉग स्टार्ट करिया वीडियो जब नुआ थी लाइक शेयर सब्सक्राइब कौन कर जमार भूलिएनि है कि तो चलो डेरी नक आज ब्लॉग टाक स्टार्ट करिया है कि चलो मामा मोर सकाल सकाल तार भजा कर सारे ये भजा हम ना तरकारी हम भजा भजा ये भजा हम खट्टा हबो सब डालमा खट्टा हम सब करदे शीत जोर है पाठी बांफ बाहर है तो चलो जीवा नई कति देखिया केतक माछ पड़ुन है कि तो प्रबल माछ पड़े भावुची देखिया चलो नई कति चलो भर कौट पशि जाए से भितर से देखने तार भर अच्छे आउटे चलो उठे सारे ना डाकिलुन से उठला आड़े डाकिया कथा न फास्ट स्टार्टिंग तो माछ खड़िया दीटा बड़ शेवड़ा मिर्चारी क्या दिया पड़े दीटा शेवड़ा मिरकाड़ी लगी एटा हूँ फड़ी सेपटे जाल अच्छे छोटिया जालटा है ये से जा बस माछ माछ बाड़े होते माछ एकादे होड़ी पड़ी गले कौन बजार उठे सारे कड़ जीव सेफारी कंकड़ा कंकड़ा शेउलटा हाँ ये शेउलटा ये उठला शेउटा शेउलटा शेउलटा दौड़ पड़ेगा खाड़ी नहीं फड़ी गोटे लगी करंडी आ गोटे शेउल कंकड़ा दी चार्टा लगे झाड़िया देखिया केमता कौन सब माछ चल कुहुड़ी प्रबल अना धुनिया कुहुड़ी से साढ़े गला चलो जी कुहुड़ी प्रबल है कि टोपीटा देनी पड़े प्रबल कुहुड़ी से बजार को माछ पड़ी आउटा चारि आंदिया उठे है बड़ जालटा से भल माछ पड़े देखिए जे कौन शेउल फल पड़ी कौच से तो उठे सारे छड़े सारे जालू जालू भी छड़े सारे है लिखिद रखिद ना बिकी है रक्त देखिया केते कौन पड़ता सब हाँ बजार देख केते माछ खाली तो चले थानु बजार तो धरिक बजाई था पड़े था आज खाली 22 घंटिया बजार खाली 22 घंटिया चिंगुड़ी भी अच्छा चलो
ଟୋଟାଲ ଉପରେ ଘରକୁ ଚାଲୁ ହେଲା ସେ ତ ସାଇକେଲ ଚଲାଉଛି ମାଛ ଜାଲଟା ଧରିଛି ମୁଁ ବଜାରଟା ଧରିଛି ସେପଟେ ତ ଘରକୁ ଚାଲ ଦେଖିବା ଟୋଟାଲି ଛାଡ଼ିବା ବଜାରରୁ କେତେକ ମାଛ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିବା ଆଉ ତାର ଆଗ ଦୁରା ପଳାଣି ये नना सब काटी सारे इरे बाबा ये काली माछ ना सब ये गुड़ाक हाँ मत से बाड़िया भाया देखा पोती है अधा मिरकाड़ी ना नहीं शोलटा सांगे सब ये गोटा पड़ी बची जा यहाँ जे दौन काट जे दियो कौन हाँ रे आज आसी ना बड़ शोड़ हाँ केजी हम भाई जाल छड़ा आईला नाच कर फड़ी फसले फड़ी यहाँ फलटा कंगड़ा दी चार्टा नहीं सब करदे से आसी आज सब करदे नाली पूरा नाली पूरा पूरा जीवंता माछ बढ़िया माछ पड़छ ना माछ के पड़े बढ़िया माछटा ये सब कटा है हम तरकारी हम तरकारी बाल्टी किसी ना छोटी न सब छोटिया बैगंटिया बोझे बजार बा खाली बैगंटिया कंकड़ा गोटा दीटा लगी जाल बहुत समय ऊपर रहा ना से पूरा दीदा कर दल पाखे बसी बोधे से ना ये माछ पड़ा कथा नुह फाँकार जमा फाँकार पड़ा कथा न बची था लास्ट कटा हब कौनटा भल अच्छी तो से माछटा ये छोटिया छोटिया हाँ माछ भल माछ अच्छा अवश्य एटा आउटा चारि जाल बसई ये जालटा ये जाल बसई उठे देती ये माछटा पड़ता कटा हो कौनटा काली पड़ता ये मिरकाड़ी कटा हो मुंडा खाली अच्छी सब कटा है ना क्या हो तो कंगड़ा फंगड़ा छड़े देलु हाथ अवस्था ना ना बजारटा झड़ा हम शेउल ता भर कौन हो कहीं बा बागे जमा सेमती होना लांचुटा बाजू से पहरी पाने भर बागे एमती कहीं हो कहीं हो गोटे खिया हम आउ टे जाऊ कटा ही खिया हम बुझलु केते उड़ी गोटा पड़ी चुंगड़ी अच्छी अल्प अल्प चुंगड़ी अच्छा माछ पजा भर रहा
भजा इधर କୁକୁଡ଼ା ଏତିକି ପଡ଼ିଛି ଯେ ଆଉ କ'ଣ କହୁଛି କୁକୁଡ଼ା ନା चिंगुड़ी आउ ତରକାରୀ ହେଇଯିବ चुना मिक्स ପୁରେଇକି ରଖିଦେଲି चिंगुड़ी अच्छे ना चुना भी अच्छा ଯେଇବି ତା ଦେହରେ मिक्स बैगन टे चिंगुड़ी माछ से सब रहीगला रहीगला अच्छा कौन हम ତୁ ରଖ तुम रख से ନାଇଁ आसे ନାଇଁ ଏତେ खाइले ନୁହେଁ ଏତେ ନୁହେଁ ତୁ ରଖ ନେ ନେ ଏତେ ମାଛ କ'ଣ ହବ ସେ କାଲି ଆଣିଛି ମୁଁ 1 କିଲୋ ଉପରେ ଭାଜିକି ରଖିଛି ମୋର हाँ बच्चा नहीं बच्चा ini बच्चा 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 हमार बच्चा आइला अच्छा रे बच्चा हे आज पूरा हम चुना माछ भजा ଘରେ ଟିକେ ଭଲ କି ବାଛି ଆସେନା ଜାଣିପାରେନା ସିଏ ବି ବାଛି ଘରେ ଖାଇଦେବ पड़े चुना माछ आज भजा है खियाटा हम तो ये सब बच्चा है जो है ना बच्चा इसला परे हाँ सब बच्चा इसला परे भजा हम केते पचा ना बिरी रेट केते 80 ଟଙ୍କା କଥା ହବ दे दो केते बस्ता अछि କେତେ ବସ୍ତା ଭାଇ ଗୁଣ୍ଡିଆ ମାରି ଦଉଛି ରେ ଖାଲି ହାତକୁ बाइगणिया बुझे भाई एबे ठारू पइलानी आ कुकड़ा वाला पड़ेनी ଏଟା ଜୀବନ ମାରିଦବ ଭାଇ ହାତ ପୁରେଇ ଦେଲା ଆଉ ନାହିଁ ଟମାଟର ନାହିଁ ପିଆଜ ନାହିଁ ରସୁଣ ନାହିଁ ତେଲ ନାହିଁ खाऊ जी बसी ଆଗେ ପଇସା ଦେଲେ ଆଇଲେ ରନ୍ଧା ହବ ମୋତେ କିଛି ନାହିଁ ଧାର ପଇସା ରଞ୍ଜିତ ମୁଣ୍ଡିଲା ଟମାଟର ଆଣିଥିଲି ଆଳୁ ବି ନାହିଁ କାଲି ହାଟକୁ ଯିବା ହାଟକୁ ଯିବା ନାହିଁ ତେଲ ନାହିଁ तो आज ब्लॉग एडी शेष करुँच आशा करुँच भिडियो भल लगी जदि भल लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कौन करे जो भूलिएनि तो रोची पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे टाटा बाय बाय गुड नाइट आ बादाम टी खाईदबा ओके टाटा।